तो फाइनली गए हम गए पहुँच गए भुवनेश्वर टू गए। तो अभी टाइम हो रहे हैं 10:40 हो रहा है। तो हमारी ट्रिप अब यहीं पे ख़त्म हुई। आई होप आपको छोटा सा वीडियो बहुत ही मज़ा आया होगा। तो जो न्यू है सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए गाइस। जैसा कि आपको पहले ही बताए थे कि हमने कितनी ट्रेन बदली। और यहाँ से जो है हमारी ट्रेन 1:30 बजे है। बुद्ध पूर्णिमा देखिए क्या रही है। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ब्लॉग के साथ। बाय बाय, गुड नाइट, हैव अ नाइस डे, शुभ रात्रि, लव यू टू ऑल, बाय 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 बाय, गुड नाइट।